आपने रेन होते यानी बारिश होते तो जरूर देखा होगा, लेकिन आपने कभी सोचा कि जिस तरह हमारी पृथ्वी में पानी की बारिश होती है, क्या अदर प्लैनेट्स में भी इसी टाइप की बारिश होती होगी? चलिए जानते हैं, लेकिन उन प्लैनेट्स में किस टाइप की रेन होती है। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए। सबसे पहले वेनस के एटमॉस्फेयर में सल्फर ज्यादा मौजूद होने के कारण वहाँ सल्फरिक एसिड की बारिश होती है। तो वही नेपच्यून में बारिश के रूप में डायमंड्स बरसते हैं। सैटर्न का मून टाइटन में मीथेन की बारिश होती है। ओजल TR56b प्लैनेट में लोहे यानी आयरन की बारिश होती है। और इस यूनिवर्स में कितने प्लैनेट्स होंगे जिसमें अजीबोगरीब टाइप की बारिश होते होंगे? और इंटरेस्टिंग नॉलेज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।